तो दोस्तों आज हम जानेंगे सूखी खांसी के बारे में। ड्राई कॉफ क्यों होता है और इसका क्या इलाज है और इसमें कौन कौन सा सिरप चलेगा। ड्राई कॉफ सिरप आम मौसम परिवर्तन के कारण एलर्जी हो जाता है, गले में, नाक में छींकें आती है, आँख से आंसू निकलता है। उसी समय ये सिरप जैसे अस्थाकैन डीएक्स या एलेक्स सिरप, एक ही फार्मूला का 3 सिरप है चेरी कॉफ, इसमें से दे सकते हैं। इस सिरप का जो मेन साल्ट है डेक्सट्रोमेथाफेन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरोफेनामिन माल्ट एवं फेनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप। ये सिरप सूखी खांसी को जड़ से ख़त्म करता है। जो गाढ़ा कफ है उसको पतला करके निकालता है। ये बच्चों में, बड़ों में, बुजुर्गों में सबको दे सकते हैं। बच्चों को ये 5 से 12 साल के बच्चों को 5 ml और एडल्ट को 10 ml और बुजुर्गों को 5 से 10 ml